भारत में इन्फ्लुएंजा के सब टाइप H3N2 के मामलों में वृद्धि के बीच केंद्र ने कुछ राज्यों में कोविड-19 संक्रमण दर में बढ़ोतरी को लेकर शनिवार को चिंता व्यक्त की और कहा कि इससे तुरंत निपटने की ज़रूरत है। केंद्र ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी या गंभीर तीव्र श्वसन संक्रमण के मामलों के रूप में पेश होने वाले श्वसन संबंधी रोगों की एकीकृत निगरानी के लिए दिशा निर्देशों का पालन करने का अनुरोध किया है। राज्यों से दवाओं और मेडिकल ऑक्सीजन की उपलब्धता, कोविड-19 इन्फ्लुएंजा के खिलाफ टीकाकरण जैसी अस्पताल की तैयारियों का जायजा लेने का भी अनुरोध किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को शनिवार को लिखे एक पत्र में कहा है कि हालांकि पिछले कुछ महीनों में कोविड-19 के मामले कम होते जा रहे हैं, लेकिन कुछ राज्यों में कोविड-19 संक्रमण दर में थोड़ी वृद्धि हुई है, जो चिंता का एक मुद्दा है और इससे तेजी से निपटा जाना चाहिए। भूषण ने कहा है कि नए मामलों की कम संख्या, अस्पताल में भर्ती होने वाले मरीजों की संख्या में कमी और कोविड-19 टीकाकरण के मामले में महत्वपूर्ण प्रगति के बावजूद सतर्क रहने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा है कि इलाज के और टीकाकरण पर ध्यान केंद्रित किया जाना चाहिए और कोविड उपयुक्त व्यवहार का पालन किए जाने की ज़रूरत है। बच्चे बुजुर्ग को H1N1 H3N2 का अधिक खतरा। देश भर के कुछ राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में अन्य ILI और SARI में बढ़ते रुझान के मद्देनज़र केंद्रीय मंत्रालयों, विभागों और संबंधित संगठनों के साथ वर्तमान स्थिति की समीक्षा करने के लिए हाल में बैठक आयोजित की गई थी। उन्होंने कहा कि विभिन्न प्रयोगशालाओं में विश्लेषण किए जा रहे हैं। नमूने में इन्फ्लुएंजा ए विशेष रूप से चिंता का विषय है। यह भी ध्यान में रखा जाना चाहिए कि बच्चे, बुजुर्ग लोग और गंभीर बीमारियों से ग्रस्त लोगों में H1N1 H3N2 का अधिक खतरा है। भूषण ने पत्र में कहा है कि इन बीमारियों को फैलने से रोकने के लिए लोगों को स्वच्छता के बारे में जागरूक करना जरूरी है।